हेलो गाइस, तो ये आर्क 400 का वेल्डिंग सेट है मोसफेट। तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा डस्ट होने के कारण ये जो है थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा था कि ये चल नहीं रहा था। तो इसलिए हम इसे जो है ब्लोर मार के इसकी डस्ट साफ़ कर रहे हैं। आप भी इसी तरह अपने ब्लोर से जो भी अपना वेल्डिंग सेट वगैरह है उनको साफ़ सुथरा रखें ताकि उनके अंदर कोई भी ख़राबी ना आ जाए। ओके गाइस, तो वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। आपके एक लाइक से भी हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।